पूरे देश में इस वक्त बाढ़ का कहर है। चलिए देख लेते हैं खबर जो कि बारिश से जुड़ी हुई है और बता रही है बारिश के बड़े खतरे। देश के कई हिस्सों का हाल बेहाल है और अस्त व्यस्त हो चुका है पूरा भारत। लगभग केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ हो या फिर बात करें असम की, बिहार की, देश का कोई भी राज्य ऐसा नहीं बचा है जहां बाढ़ की मार नहीं देखी जा रही है। चलिए बात करते हैं उत्तराखंड के देहरादून का, चमोली का। वहां पर भी जोरदार बारिश हो रही है और जिसके कारण 10 जिलों में अलर्ट, ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है, जो कि खतरनाक स्तर का माना जाता है। वहीं ये अलर्ट 16 अगस्त तक जारी रहेगा। उत्तराखंड में बारिश से अब तक कई लोगों की मौत हो चुकी है, जिसके चलते ये कदम उठाया गया है। बाढ़ से कई राज्यों में भीषण तबाही है और अब तक कुल मिलाकर 250 से ज्यादा जान जा चुकी है। भारत के 9 राज्यों में भारी बारिश और भूस्खलन और बाढ़ के कारण अलग अलग जगह हादसे हुए हैं, जिसमें 250 से ज्यादा जाने जा चुकी है। वहीं उत्तराखंड में हाहाकार की स्थिति है। तेज बारिश और बादल फटने से कई लोग मारे गए हैं, तो इसी के चलते एहतियातन कदम उठाए जा रहे हैं।